आएगा। हाँ तो गाइज अपन बात कर रहे थे डिस्क ब्रेक के बारे में। तो गाइज अभी रिसेंटली ये हो रहा है, मतलब 15-20 दिन से ही हो रहा है। ठीक है, मैंने उस टाइम पे वीडियो नहीं डाली थी। तो गाइज अपना जो फ्रंट वाला ब्रेक है ये अटक अटक के लग रहा है गाइज। तो जैसे अगर अपन वैसा ब्रेक प्रेस करेंगे ना तो ये जो है ऐसा ऐसा होता है। ठीक है, ये जो अपना जो दबा हुआ रहता है ना, तो ऐसा लगता है कि ब्रेक कभी दब रहा है और कभी नहीं दब रहा है। ठीक है, मतलब प्रेस हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसका रीज़न क्या होगा ये मैं आपको बताता वीडियो में, और रीज़न निकला क्या आखिर में, फिर क्या दिक्कत निकली ये मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज़ रिसेंटली मैंने डिस्क पे इसके चेंज किए थे। ठीक है, तो ब्रेक सही लगने लगा था फिर वापस से जब मैंने इसको कभी भी हार्ड प्रेस कर रहा हूँ तो बिल्कुल ये सही से अभी वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, और ना ही इसमें इस बाइक में ABS है कि कुछ ABS की वजह से दिक्कत हो। तो ये तो मतलब नॉर्मल है ब्रेक सिस्टम जो होता है, क्योंकि ABS 3 बाइक है, आपको भी पता है। तो गाइज़ इसमें जो रीज़न निकला था वो बताता हूँ मैं आपको। अभी आप डिस्क प्लेट को देखो एक बार, तो आपको ऐसा लग रहा है कि इसकी कंडीशन सही है, लेकिन ये गाइज़ प्लेट की कंडीशन अब सही नहीं रही। ठीक है, अब बात ये है कि जो अपनी बाइक है 2015 की है। ठीक है, यहाँ से अगर आप अभी देखोगे तो डिस्क प्लेट आपको सही लग रही है। ठीक है, उतनी ख़राब नहीं लग रही है। ठीक है, बाकी इसमें जो अभी प्रॉब्लम आ रही है, जब अपन ब्रेक प्रेस कर रहे हैं तो ब्रेक अच्छे से लग नहीं रहा है। आप सोच रहे होगे कि इस बोल्ट की वजह से, मतलब यहाँ पे जो नट नहीं लगा इसकी वजह से दिक्कत आ रही है। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल हिल नहीं रहा है। एक्चुअली जो ये ब्रेक कैलिपर है और जो इसका ये जो आप देख रहे हो ये जो पार्ट है, इसके अंदर की थ्रेड ख़राब हो गई थी। ठीक है, किसी मैकेनिक के पास मैंने बहुत पहले काम करवाया था डिस्क प्लेट का, तो उसने क्या किया था कि ये जो इसको ज़्यादा टाइट कर दिया था, उस वजह से इसकी थ्रेड ख़राब हो गई थी। तो उस वजह से ये यहाँ पे नट जो मैंने लगाया था वो हल्का सा लूज़ था और वो गिर गया गाइस। तो मैं भी आपको बताता हूँ गाइस कि क्या दिक्कत आ रही है एक्चुअली। तो गाइस इसमें दिक्कत ये है, डिस्क पैड अपने नए डले हुए हैं। लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा, मैंने डिस्क पैड की वीडियो बनाई थी, वो आप चेक कर लेना मेरे चैनल में। ठीक है, तो गाइस इसमें जो प्रॉब्लम है गाइस वो ना तो डिस्क पैड की है, ना कि कैलिपर की है, और ना अपना मास्टर सिलेंडर की जो ऊपर लगा रहता है। जो ये दिक्कत है गाइस वो है ये डिस्क प्लेट की। ठीक है, अब ये कैसे ये मैं आपको बताता हूँ। तो ये जो दिक्कत है एक्चुअली, ये जो प्लेट है ना गाइस ये टेढ़ी हो चुकी है हल्की सी। अब ये मुझे कैसे पता चला, जब मैंने टायर को खोला। ठीक है, ये मैंने उस चीज़ की वीडियो नहीं बनाई थी। टायर को खोला और मैंने जब यहाँ से प्लेटों को खोल के देखा, यहाँ से ये जो बोल्ट लगे हुए ना एलेंगी वाले, इसको मैंने खोला और फिर चेक किया तो ये जो अपनी प्लेट है ना गाइस हल्की फुल्की टेढ़ी हो गई है। तो होता क्या है, जब ऊपर ब्रेक प्रेस करते हैं तो ये प्लेट टेढ़ी होने के कारण जो अपना डिस्क पैड रहता है वो इस टाइप का ऐसा सा हिलता है, मतलब। तो उस वजह से जो सडनली जो ब्रेक लगता है ना, जैसे कि जब राइडर लोग स्टॉप ही मारते हैं तो वो वैसा वाला भी ब्रेक नहीं लग पा रहा है, मतलब गाड़ी रुक रुक के ब्रेक लगता है। ठीक है, तो वो उसका रीज़न है ये गाइस, ये प्लेट। और आप अभी देख रहे होगे तो ये प्लेट अब कट भी चुकी है। ये हिस्सा ज़्यादा मतलब मोटा है और ये पूरा पतला सा हो गया है। ठीक है, तो और आप देखोगे यहाँ से ध्यान से, ये हिस्सा आपको दिख रहा होगा, तो ये ऊंचा है और ये दब चुका, मतलब ये पतला हो गया गाइस। तो अभी इसका काम ख़राब हो चुका है ये प्लेट का। अब ये सही से वर्क नहीं करेगी जैसा इसको प्रॉपर ब्रेकिंग सिस्टम को काम करना चाहिए। तो अपने को ये डिस्क प्लेट को चेंज करना पड़ेगा गाइस। ठीक है, तो यही बताना था मैं आपको, मतलब मुझे इस वीडियो में यही आपको बताना था, नॉलेज देना था कि कभी अगर आपकी गाड़ी में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है कि आपको लग रहा है कि भैया आपने सब कुछ सही करवा लिया फिर भी ब्रेक सही काम नहीं कर रहा, तो एक बार प्लेट को ज़रूर चेंज करवा ले। ठीक है, क्योंकि ये 2015 की बाइक है और जब भी की इसमें डिस्क प्लेट लगी हुई है। ठीक है, बाकी ये डिस्क प्लेट टेढ़ी हो गई है, ये मैंने जब इसको मैंने चेक किया खोल के तब मुझे पता चला। ठीक है, तो ये हो जाती है गाइस, और कुछ गाड़ियों में हल्का फुल्का एक्सीडेंट भी हो जाता है तो उससे भी हो जाती है। तो ठीक है गाइस, इस वीडियो में इतना ही था, ये आप लोग को बताना था। बाकी अगर आप इधर की चेक करेंगे तो इधर की जो डिस्क प्लेट है इसमें ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है।
बाकी इसमें यहाँ पे लाइनें ज़रूर है, लेकिन ये डिस्क प्लेट है ना एकदम परफेक्ट है, ये टेढ़ी वेढ़ी नहीं हुई है, इसमें ब्रेक बिल्कुल सही आ रहा है। ठीक है गाइस, तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जब तक क्या कह रहा हूँ, मतलब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा, और आपके दोस्तों में भी वीडियो को शेयर कीजिए। ठीक है, क्योंकि अभी अपना चैनल बहुत छोटा है, इसको थोड़ा बड़ा करना है, एटलीस्ट 10,000 सब्सक्राइबर तो हो जाए, क्योंकि अभी तो मतलब 2800 ही है, और मैं हार्डवर्क बहुत कर रहा हूँ अभी, पहले नहीं किया मैंने, चैनल मेरा बहुत ओल्ड है, बाकी मैंने पहले इस पर मेहनत नहीं करी है, लेकिन अब मैं बहुत कर रहा हूँ। तो आप चैनल को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ठीक है, मिलता हूँ मैं और किसी नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है।